अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं सब बेकार वाफियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शाहनवाज़ आज एक और नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। आज माशाल्लाह ये 5 बकरियाँ बिल्कुल तैयार सोने वाली सईद भाई के पास खड़े हैं। वीडियो तफसील से बनेगी। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब का चैनल वाजिद अली गॉट फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। हमारा फेसबुक का पेज वाजिद अली गॉट फार्म है, फेसबुक का ग्रुप भी वाजिद अली गॉट फार्म के नाम से है, बकरी फार्म साहिवाल के नाम से भी एक पेज ग्रुप बनाया हुआ है, उन्हें भी ज्वाइन करें और फेसबुक का जो पेज है वाजिद अली गॉट फार्म उसे भी फॉलो करें। तो वीडियो तफसील से शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सईद भाई, की हाल चाल ने? किनिया बकरियां ने टोटल? 5 बकरियां ने बिल्कुल तैयार ने। पहले वाली केड़ी दिखाओगे? जी पहले नंबर वाली माशाल्लाह मक्खी चीने पहले नंबर वाली ठीक हो गया। अच्छा ये मुँह किदा? मुँह 6 दांदे ते किन्ने दिन लेंदी सोन? 15 दिन लै जाएगी, यानी कि तैयार ही है तकरीबन 4.5 महीने की हो गई है। गब्बन कन्फर्म है, 15 दिन बाकी लै जाएगी। ये डिमांड की कर रहे हो? 70,000 ते किन्नी कमी बेशी कर लवोगे? 65,000 फाइनल है, इस तो घट नहीं करने। माशाल्लाह ये फेस चेक कर लें, ठीक हो गया। दूसरी साइड करें इसकी, दूसरी साइड ये चेक करें। माशाल्लाह हेल्दी जानवर है माशाल्लाह, बिल्कुल तैयार है। 15 से 20 दिन लेती है, ठीक हो गया। जी सईद भाई अपना नंबर बताएं। पूरा 3698 ठीक हो गया, ये नंबर है, रब्ता कर सकते हैं। नंबर 1 पर दिखाएं, इधर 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 लेकर आए, इधर लेकर आए, छोड़ दें। ये चेक कर लें, नंबर 1 पर आपको दिखा रहे हैं। माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है, बिल्कुल तैयार है। 15 से 20 दिन लेती है, ठीक हो गया। दूसरे नंबर वाली दिखाएं, कौन सी वाली दिखाएंगे? माशाल्लाह ये मक्खी चीने में एक और है। अच्छा ये मुँह से क्या है? मुँह से 6 दांत है। कितने दिनों की गब्बन है? 15 दिन ले जाएगी, बिल्कुल तैयार है। ये फेस चेक कर, पहला सुबह है, पहला बार है। अच्छा इसकी डिमांड क्या कर रहे हैं? 75,000 फाइनल? 70,000 मज़ीद कोई गुंजाइश होगी? 65,000 से कम नहीं होगी, ठीक हो गया। दूसरी साइड करें इसकी। ये मक्खी चीने में आपको 2 दिखाई हैं, इसके बाद जो नागरा अंबरसरी बीतल में आपको दिखाएंगे। ये चेक चलाएं चलाएं, ये चेक कर लें, छोड़ दें छोड़ दें। नंबर 2 पर माशाल्लाह मक्खी चीने में खूबसूरत चीज़ है, ये चेक कर लें। माशाल्लाह ये 2 जानवरों के बाद आपको ये एक और बकरी है मुझे पसंद आई है, तो इसकी जो डिटेल है वो लेंगे सईद भाई से कि ये लास्ट में जो है ना इसकी डिटेल आपको देंगे, जो इसकी अलग डिमांड होगी। ये सईद भाई बोल रहे हैं कि हमारे घर की बकरी है, तो इसकी जो डिमांड है वो अलग बताएंगे। लास्ट में ये दिखाएंगे बकरी। माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़ है, काफ़ी हाइट में है, तकरीबन 39 के लगभग है, 39 से ऊपर या नीचे है। वो बाकी जो है पैमाइश इसकी कर लेंगे, जिस भाई ने लेना हो वो रब्ता कर सकता है। खूबसूरत चीज़ है, लास्ट में इसकी डिटेल आपको देंगे, ज़रूर देखिएगा वीडियो एंड तक। माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है। चलाएँ इसको थोड़ा सा, ये चेक कर लें। दूसरी साइड लेकर आएँ, दूसरी साइड इसकी दिखाएं। ये एंड में इसकी जो है ना, एंड में इसकी जो है ना वो डिमांड बताएंगे। लास्ट में वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आखिर में इसकी जो है ना डिटेल बताएंगे आप। जी सईद भाई इसकी डिटेल बताएं। ये कितने दिन की गब्बन है? मुंह से क्या है? मुंह से 6 दांत है। सुबह कौन सा सोनी? दूसरा सुबह सुएगी। कितने दिनों की गब्बन है? 4.5 महीने की, 15 दिन लेगी। अच्छा इसकी डिमांड क्या है? 75,000 फाइनल? 70,000 मज़ीद गुंजाइश करेंगे कि नहीं? अच्छा चलो दूसरी साइड करें, ये चेक कर लें। माशाल्लाह चलाएं चलाएं, वापस लें, ये चेक कर लें। नंबर 3 पर आपको दिखा रहे हैं माशाल्लाह अंबरसरी बीतल में। छोड़ दें छोड़ दें, जाने दें, ये चेक कर लें माशाल्लाह नंबर 3 पर। जी सईद भाई लाल डब्बे में है, इसकी डिटेल बताएं। कितने दिनों की गब्बन है? मुंह से क्या है? सुआ कौन सा सोनी है?
मुंह से 6 दांत है। ठीक है ठीक है ठीक है, मुंह से 6 दांत है। 4 महीने से 5-10 दिन ऊपर ही है पान। ठीक है, यानी कि 20 दिन ले जाएगी। ठीक हो गया, 20 दिन ले जाएगी। सुबह कौन सा सोनी है? पहला सुबह है। अच्छा, इसकी डिमांड प्यार मोहब्बत वाली फाइनल कहाँ तक होगी? 60,000 की। मज़ीद गुंजाइश होगी कि नहीं? चलें ठीक है, 60,000 है, मज़ीद उसमें भी गुंजाइश करेंगे। चलाएं इसको आगे, दूसरी साइड करें। ये चेक कर लें, माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है। छोड़ दें छोड़ दें। ये चेक कर लें, माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़ है। लाल डब्बे में है, पहले सुए में माशाल्लाह। जी सईद भाई, इसकी डिटेल बताएं। 70,000 मांग रहे हैं। अच्छा, ये मुंह से क्या है? सुआ कौन सा सोनी है? तीसरा सुआ सुएगी मुंह से। 6 दांत है। अच्छा, कितने दिनों तक ये सुएगी? 15 दिन ले जाएगी। 70,000 से कोई प्यार मोहब्बत होगा? कितना हो जाएगा? 65,000। मज़ीद कोई गुंजाइश? ठीक है, चलाएं इसको आगे, दूसरी साइड करेगा। ठीक हो गया, वापस ले। ये चेक कर लें, माशाल्लाह। छोड़ दे। ये चेक कर लें, माशाल्लाह काफ़ी हाइट लेंथ में है, बड़ी बकरी है। तो जानने की कोशिश करते हैं, जो पहले आपको दिखाए हैं वो अलग थे और ये अलग। सेल करनी है? अलहदा है। अच्छा, ये मैंने देखी है, मुझे अच्छी लगी है माशाल्लाह, काफ़ी हाइट लेंथ वाली बकरी है। तो ये अगर आप सेल करेंगे कि नहीं करेंगे? कर देंगे। तो इसकी डिमांड क्या कर रहे हैं? 1.5 लाख कर दे। 1.5 लाख। कितने तक दे देंगे? 1.45 की। मज़ीद कोई गुंजाइश होगी? 1.40 की। माशाल्लाह ये हाइट लेंथ आप चेक कर सकते हैं। ये कितने दिनों की गब्बन है? 4 महीने की। 1 महीना लेती है। मुंह से क्या है? 6 दांत है। दूध कितना है इसका? 6 दांत है माशाल्लाह। अच्छा, दूध कितना करती है? पहले सुबह में कितना किया था? 4 लीटर। कन्फर्म है? ठीक हो गया, श्योरिटी के साथ है माशाल्लाह। ये हाइट लेंथ, हाइट का कोई अंदाज़ा है कितनी है? नहीं अंदाज़ा? मेरे ख्याल में 38-39 होगी। 38 या 39 होगी तकरीबन, मेरा अंदाज़ा है 39 के लगभग है, राउंड अबाउट है। ऊपर थोड़ी बहुत हो जाए या नीचे, इससे कम नहीं है। दूसरी साइड करें इसकी। ये माशाल्लाह चेक कर लें, खूबसूरत चीज़ है। आपको ये अलहदा दिखाई है माशाल्लाह, ये मुझे पसंद आई है, मैंने स्पेशल इसकी वीडियो बनाई है। ये आपके घर की है ना? घर की बकरी है माशाल्लाह। चलें ठीक हो गया, सारे जानवर इकट्ठे करें। ये चेक कर ले माशाल्लाह, ये अलग है, वो 5 अलग है। जो कोई लेना चाहे शौक़ वाला, जो ये शौक़ वाले भाइयों के लिए है माशाल्लाह। काफ़ी हाइट लेंथ में बड़ी बकरी है। 4 लीटर जो है वो गारंटी शुदा इसके नीचे दूध है माशाल्लाह। ठीक हो गया, ये चेक कर सकते हैं आप। ये देखिए, खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह, शौक़ वाली है माशाल्लाह। ये टोटल आज आपको 6 जानवर दिखाए हैं। ये जो ब्लैक चीने वाली है ये अलग है, इसकी डिमांड है 1.5 लाख इसकी डिमांड कर रहे हैं और तकरीबन 1,40,000 की दे देंगे। बाकी जो हैं ये आज आपको दूसरी दिखाई हैं, उनकी अलग। 5 जो हैं अगर कोई वो इकट्ठी लेगा तो वो अलग हैं, 1-1 ले, 2-2 ले, इसका रेट अलग बताया गया है, ये अलग रेट में जाएगी। और वो 5 जो हैं वो अलग रेट वाली हैं। जिस भाई ने लेना हमसे रब्ता कर सकता है। ज़बरदस्त चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें हैं, एक से बढ़कर एक हैं। चलाएं इनको इधर, वापस ले आएँ। ये चेक करें, हमारा यूट्यूब का चैनल वाजिद अली गॉड फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। बाकी नंबर स्क्रीन के ऊपर दे देंगे, रब्ता कर सकते हैं आप। नंबर एक दफ़ा दोबारा बताएं। ये पूरा 36 98 101। ठीक हो गया, रब्ता आप कर सकते हैं। एक से बढ़कर एक जानवर है माशाल्लाह। ये चेक कर लें माशाल्लाह। इसी के साथ शाहनवाज़ को दीजिए इजाज़त।
इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।